जैसे ही उसने छींक मारी, उसकी रीढ़ की हड्डी की एक डिस्क फट गई और जब वह ढह गई तो दो कशेरुकाओं के बीच एक नस फंस गई। अचानक वह हिल भी नहीं पाई और 3 अलग-अलग ऑपरेशनों के बावजूद उसे बेहद दर्द का सामना करना पड़ा। अगले 2 साल तक वह बिस्तर पर पड़ी रही और उसे इतने तेज दर्दनाशक दिए गए कि वह हेलुसिनेट करने लगी। लेकिन आखिरकार डॉक्टरों ने उसकी रीढ़ के चारों ओर एक प्लास्टिक का पिंजरा लगाया, जिससे फंसी हुई नस पर दबाव कम हो गया और 1 हफ्ते के अंदर ही वह फिर से चलने लगी और अब छींक को रोक लेती है।